जरा रुकिए, ये सुनकर चौंक जाएंगे। एंट्स के पास लंग्स ही नहीं होते, ना फेफड़े ना नाक, फिर भी ये जिंदा रहते हैं, दौड़ते हैं, काम करते हैं। दरअसल एंट सांस लेते ही नहीं जैसे हम लेते हैं। उनके शरीर के किनारों पर होते हैं बहुत छोटे छोटे छेद, जिन्हें स्पिरेकल्स कहा जाता है। इन छेदों से ऑक्सीजन सीधे अंदर जाकर ट्रिकियल ट्यूब्स में फैल जाती है और बिना ब्लड की मदद के सीधे सेल्स तक पहुंच जाती है। इसी वजह से एंट्स का साइज छोटा होता है, क्योंकि यह सिस्टम बड़े शरीर में काम ही नहीं कर पाएगा। छोटा सा जीव, लेकिन बायोलॉजी का बड़ा रहस्य। ऐसे ही फैक्ट्स के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।